दोस्तों, मैं हूँ रोहित बंसल, जो कि राजस्थान अजमेर से हूँ और मैं कर रहा हूँ अभी ऑल इंडिया साइकिल राइड। अभी मैं जा रहा हूँ सिलीगुड़ी की ओर। और भाई आज ना बारिश हो गई है और सर्दी भी बहुत ज़्यादा है। जैसा ही आप देख सकते हो सूरज नहीं निकला है, बारिश और सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है। ना तो मेरे पास रेनकोट है और ना कोई बात, उससे मेरे पास ये जैकेट है और वो भी अब धीरे धीरे भीग रहा है। तो थोड़ी बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है हमें। हम जा रहे हैं नॉर्थ ईस्ट एक्सप्लोर करने और देखते हैं कि हम कब तक सिलीगुड़ी पहुंचेंगे, आज कल या परसों।